हेलो फ्रेंड्स, मैं हूँ सोनिया। सात्विक कुजिन में आपका स्वागत है। आज हम बनाएंगे एक गुजराती ट्रेडिशनल रेसिपी, वो है ऊंधिया। ऊंधिया में बहुत सारे डिफरेंट वेजिटेबल का यूज होता है और वो सिर्फ विंटर में ही मार्केट में मिलता है, तो उसका टेस्ट भी कुछ खास होता है। तो फिर चलो बनाना शुरू करते हैं। एक्चुअली ऊंधियू बनाने में थोड़ा सा ज्यादा टाइम लगता है, तो हम प्री प्लान करें तो ऊंधियू बहुत जल्दी बन जाता है। ऊंधियू बनाने के लिए सबसे पहले तो हम मुठिया बनाएंगे, और मुठिया बनाने के लिए हमने 1 कप गेहूं का आटा, हाफ कप बेसन, 1/4 कप गेहूं का दरदरा आटा। अगर आपके पास गेहूं का दरदरा आटा नहीं है तो 1/4 कप सूजी ले सकते हो। 1 कप मेथी, जिसको हमने अच्छे से वॉश करके बारीक काट लिया है। 1/4 कप बारीक कटा हुआ धनिया, 3 टेबलस्पून ऑयल, 2 टेबलस्पून दही, एज पर टेस्ट सॉल्ट, 1 टेबलस्पून शुगर, 1 टेबलस्पून रेड चिली पाउडर, 1 टीस्पून धनिया जीरा पाउडर, हाफ टी स्पून हल्दी पाउडर, 1 टीस्पून जिंजर पेस्ट और 1 टीस्पून ग्रीन चिली पेस्ट, हाफ टी स्पून जीरा। ऊंधियू बनाने के लिए हमने ये वेजिटेबल और मसाले कुछ इस तरह से लिए हैं। इसमें हमने 1 कप शकरकंद लिया है, जिसको हमने 1 इंच टुकड़े को काट लिया है। 1 कप रतालू, इसको हमने पहले वॉश किया है और उसको बाद में 1 इंच के टुकड़े में काट लिया है। 1 कप हरी तुअर का दाना, 1 कप हरे मटर का दाना, 1 कप सुरती पापड़ी ली है। सुरती पापड़ी को हमने बीच में से 2 पार्ट करके इस तरह से काटा है। 1 कप वालोर पापड़ी, इसको हमने बीच में से 2 पार्ट करके 1 इंच के टुकड़े में काट लिया है। 1 मीडियम साइज के आलू को छील के 1 इंच के टुकड़े में काटा है। हमने 1 कप फूल गोभी ली है, इसको भी हमने मीडियम साइज के टुकड़े में काटा है। हाफ कप बारीक कटा हुआ टमाटर, हाफ कप नारियल को हमने ग्रेट करके लिया है। 2 टेबलस्पून जिंजर पेस्ट और 2 टेबलस्पून ग्रीन चिली पेस्ट, और ये 5 से 6 हमने बैंगन लिया है। बैंगन को हमने डंठल के साथ में रखा है। 1 टेबलस्पून धनिया जीरा पाउडर, 1 टीस्पून जीरा, 2 टेबलस्पून रेड चिली पाउडर, 2 टेबलस्पून शुगर, 1 कप जितना बारीक कटा हुआ धनिया लिया है, 1 टेबलस्पून तिल, हाफ टी स्पून राई और 1 टीस्पून गरम मसाला, 1 टीस्पून लाइम वाटर, एज पर टेस्ट सॉल्ट। मुठिया बनाने के लिए हम एक बाउल में 1 कप आटा, बेसन, और ये गेहूं का आटा, ये ऑयल, दही, ये अदरक और ग्रीन चिली पेस्ट, हल्दी पाउडर, धनिया जीरा पाउडर, रेड चिली पाउडर, ये शुगर, अजवाइन, और ये सॉल्ट, बारीक कटा हुआ धनिया, और ये बारीक कटी हुई मेथी। ये सब डाल के हम इसके मुठिया बनाएंगे। ये मुठिया को हमें डीप फ्राई करना है। इन सबको अच्छे से मिक्स करके, इसमें हमने दही, ऑयल सब डाला है, तो पहले से हम पानी नहीं डालेंगे।
सब अच्छे से मिक्स करने के बाद जितना ज़रूरत होगा उस हिसाब से हम पानी इसमें डालेंगे। और ये आटा भी हमें ज़्यादा ढीला नहीं रखना है। आटा अब हमारा अच्छे से हो गया है। हमने इसको थोड़ा सा हार्ड रखा है, लूज नहीं किया है। अब हम इसको थोड़े से छोटी छोटी साइज में हम इसका मुठिया बनाएंगे। अगर हाथ में थोड़ा सा चिपकता है तो ऑयल थोड़ा लगा लेंगे और हथेलियों की मदद से हम इसको छोटी छोटी साइज के मुठिए बनाएंगे। मुठिया बना के रेडी किया है। हमने छोटी छोटी मीडियम साइज में बनाया है मुठिया। अब हम इसको डीप फ्राई करेंगे। तेल हमारा गर्म हो गया है। अब हम इसमें एक एक करके मुठिया डालेंगे। दो तीन बार थोड़ा थोड़ा डाल के हम इसको डीप फ्राई कर लेंगे। और ये मुठिया हमें स्लो टू मीडियम फ्लेम पे फ्राई करना है। इसको पलटेंगे। मुठिया हमारा गोल्डन ब्राउन हो चुका है। अब हम इसको एक प्लेट में निकालेंगे। हमने बैंगन को काट लिया है इस तरह से। अब हम इस बैंगन में मसाला भरने के लिए हमने ये मसाला लिया है। हमने हाफ टी स्पून जीरा, हाफ टी स्पून धनिया जीरा पाउडर, हाफ टी स्पून रेड चिली पाउडर, हाफ टी स्पून शुगर और ये हाफ टी स्पून सॉल्ट। और जो हमने मेजरमेंट्स में जो दिखाया था जो तिल, उसमें से ये तिल 1 टेबलस्पून था, उसमें से 1 टीस्पून हम ये तिल ले लेंगे। हमने हाफ कप ग्रेट किया हुआ नारियल लिया था, वो हम ले लेंगे। बारीक कटा हुआ धनिया लेंगे। और ये हमने 2 टेबलस्पून ग्रीन चिली पेस्ट और 2 टेबलस्पून जिंजर पेस्ट ली थी, उसमें से हम आधा आधा ले लेंगे। और ये सबको हम मिक्स करके बैंगन भरने के लिए मसाला बना लेंगे। सब अच्छे से मसाला मिक्स करके हम ये मसाले को बैंगन में भर लेंगे। ये हमारा जो मसाला बचा है, अब हम ये मसाले को ऊंधियू बनाने में यूज़ करेंगे। हमने 3 से 4 कप जितना पानी लिया है। हम इस पानी को उबलने के लिए रखेंगे। और ये पानी में 1 पिंच जितना सोडा और थोड़ा सा नमक डाल देंगे कि हम इसको उबलने के लिए रखेंगे। ये तुअर दाना, ये मटर दाना, ये वालो पापड़ी और ये सुरती पापड़ी, ये चारों चीज़ को हम अंदर थोड़ा सा बॉईल करेंगे। हमें इसे ज़्यादा बॉईल नहीं करना है, करीबन 2-3 मिनट तक ही हमें इसे बॉईल करके सारे दाने एक छन्नी में निकाल लेंगे। अब ये पानी उबलने लगा है। अब हम इसमें ये मटर दाना, ये तुअर दाना
ये सूरती पापड़ी और ये वालोर पापड़ी। ये सबको हम कवर करके 2 से 3 मिनट तक बॉईल करेंगे। हमें इसे ओवर कुक नहीं करना है, वरना हमारा सारा ऊंधिया खराब हो जाएगा। अब हम उसी तेल में ये आलू को डीप फ्राई करेंगे। हमें इसे भी हल्का सा गोल्डन ब्राउन होने तक डीप फ्राई करना है। हल्का गोल्डन ब्राउन हो गया है, अब हम इसको निकाल लेंगे। अब हम ये रतालू को डीप फ्राई करेंगे। और इसको भी हम हल्का गोल्डन ब्राउन होने तक डीप फ्राई करेंगे। ये रतालू भी हमारा गोल्डन ब्राउन हो चुका है। अब हम इसको भी प्लेट्स में निकाल लेंगे। अब हम शकरकंद को भी इस तरह से डीप फ्राई करेंगे। इस तरह आलू, शकरकंद और रतालू तीनों को डीप फ्राई करने से ऊंधियू बनाते हैं तो ऊंधियू का टेस्ट कुछ डिफरेंट ही बनता है। ये शकरकंद भी हमारा हल्का गोल्डन ब्राउन हो चुका है। अब हम इसको भी प्लेट्स में निकाल लेंगे। इस तरह से हमने तीनों चीज़ को डीप फ्राई कर लिया है। अब हम ये ऊंधियू कुकर में बना रहे हैं, तो हमने गैस पे कुकर रखा है और हम इसमें ये ऑयल डालेंगे। हमने जो मुठिया डीप फ्राई किया है और ये सब्जी डीप फ्राई की है वही तेल यूज़ करेंगे, क्योंकि हमने इसमें मुठिया डीप फ्राई किया है। तो ये ऑयल में मुठिया और ये मेथी की अरोमा बहुत ही अच्छी आती है। करीबन हम इसमें ये बड़ा वाला 3 चम्मच जितना ऑयल डाल रहे हैं। और ये कप के मेजरमेंट्स में आप ऑयल देखोगे तो 3/4 कप जितना हमारा ऑयल रहेगा। अब हम इसमें ये राई डालेंगे, ये जीरा डालेंगे, और ये ग्रीन चिली पेस्ट जो हमने बचा के रखी थी वो, और ये जिंजर पेस्ट डालेंगे। और इसमें ये तिल डाल देंगे। लो फ्लेम पे ही डालेंगे सर। अब हम इसमें ये बैंगन डालेंगे। इसको अच्छे से मिक्स करेंगे। ये टमाटर डालेंगे। इसमें गरम मसाला, धनिया जीरा पाउडर, शुगर, और ये रेड चिली पाउडर।
ये सब डालेंगे और इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब हम इसमें ये फूल गोभी और ये जो हमने तला हुआ तीनों वेजिटेबल्स था वो डाल देंगे। फिर अच्छे से इसको मिक्स कर लेंगे। इसमें थोड़ा सा नमक डालेंगे क्योंकि हमने ऑलरेडी सब में थोड़ा थोड़ा नमक डाला है, तो हम नमक डालने के टाइम में थोड़ा सा हमें ध्यान रखना है। और ये नींबू का रस डालेंगे। अब हमने जो ये दाने जो हल्के से बॉईल किए थे वो डाल देंगे। और ये जो बैंगन का भरवा मसाला था वो सब डालते हुए ये सब डालेंगे। और इसमें हम करीबन आधा कप जितना पानी डालेंगे। और ये थोड़ा सा मुठिया डालेंगे। मुठिया हम जितना कम ज़्यादा अपने हिसाब से डाल सकते हो। कम पसंद है तो कम, ज़्यादा पसंद है तो ज़्यादा। अब हम कुकर को बंद करके एक सीटी लगाएंगे। हमें ये ध्यान रखना है कि हमें एक सीटी से ज़्यादा नहीं होने देना है। अगर ज़्यादा सीटी लगी तो हमारा ऊंधियू खराब हो जाएगा। तो हमें उस टाइम पे बहुत ही केयरफुली रहना है कि एक ही जैसे ही सीटी बजे तुरंत गैस ऑफ कर दे। अब हमने ऊंधियू को सर्विंग बाउल में निकाला है और ऊपर थोड़ा सा धनिया स्प्रिंकल किया है। गुजरात में लोग मकर संक्रांति पे ऊंधियू जरूर बनाते हैं और पूरी और जलेबी के साथ सर्व करते हैं। तो बन के रेडी है हमारा गर्मा गर्म ऊंधियू। आप इसका जरूर ट्राई कीजिए और अपनी फैमिली और फ्रेंड्स के साथ एंजॉय कीजिए। अगर आपको हमारी रेसिपी अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब करना ना भूलें। फिर मिलेंगे एक नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए बाय।